تازہ ترین ہلچلوں کے ساتھ ہمیں حاضر خبروں کے وسطار کی طرف سب سے پہلے آپ کو لیے چلیں گے، لیکن اس سے بھی پہلے آپ کو دکھا دیتے ہیں آج کی سرخیاں۔ آسنسول کے وارڈ میں شوچالیہ کی دیوار گرنے سے چار ویکتی گھائل، اسپتال میں داخل۔ شہر میں آٹو چالکوں کا پتہ رول، آواجاہی میں پریشانی۔ اور جب منایا جائے گا بھائی بہن کے پیار کا تہوار راکھی، برتنوں میں دکانیں سجی۔ اب یہ دکھا رہے تھے آپ کو سرخیاں۔ سرخیوں کے بعد خبروں کے وسطار کی طرف مخاطب ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے بات کریں گے آٹو چالکوں کی سمسیاؤں کی۔ آسنسول میں آٹو چالکوں کی سمسیائیں کافی نگران ہوتی جا رہی ہیں۔ آٹو چالک ابھی بھی ہڑتال پر ہے، اپنی مانگوں کے سمرتھن میں وہ لگاتار آندولنرت ہے۔ آئیے نظر ڈالتے ہیں اس رپورٹ پر۔ حال ہی میں نگر نگم دوارا آٹو چالکوں کو روٹ پرمٹ دیے گئے ہیں، مگر ان پرمٹس کو لے کر ان چالکوں میں بے حد ناراضگی ہے۔ اسے ناراضگی کو ظاہر کرنے تتھا پرشاسن تک اپنی بات پہنچانے کے مقصد سے آٹو چالکوں نے آسرم موڑ کے نکل پتھا روت کیا، جس سے آواجاہی میں بھاری دقتیں پیش آئیں۔ ہم لوگ جتنا بھی ڈرائیور لوگ گاڑی چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو گاڑی چلا رہے ہیں اس روٹ کو ہم لوگ کو بند کرنے کی پڑ جائے، ٹھیک ہے، جس سے روزی روٹی ہم لوگ چل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ کا جب بورڈر جو ہے اپنا بورڈ جو ہمیں جو دیتے ہیں، بورڈ بھی یہیں رہتے ہیں، سب کچھ ہم لوگ یہیں کا ہے، تو گاڑی بھی تو یہیں چلا گئے۔ جیسے ہم لوگ روٹ ہو گیا بس اسٹینڈ سے اٹھا گرا، 2 کلومیٹر کا راستہ، ٹھیک ہے، تو بس لوگ کیا تکلیف ہو گیا، نیتا لوگ کیا تکلیف ہو گیا۔ ہم لوگ چاہتے ہیں جیسے ہم لوگ چل لیتے ہیں روٹ میں، یہی روٹ میں گاڑی چلے گا۔ کچھ دیر پتھاوروت چلنے کے اپرانت استھانیہ ٹی ایم سی نیتا ربیع اسلام کے کہنے پر پتھاوروت ہٹا لیا گیا۔ خاص بات آسنسول۔ اور ہمارے پاس ایک خبر آئی ہے آسنسول کی۔ 41 نمبر وارڈ سے یہاں نیا شوچالیہ بنایا جا رہا تھا، اس کی وجہ سے پرانے شوچالیہ کو توڑا گیا، اور توڑتے وقت ایک چھوٹا سا حادثہ ہو گیا۔ اس حادثے کے شکار ہوئے کچھ بچے، آئیے دکھاتے ہیں آپ کو اس ساتھ سے یہ خبر۔ 41 نمبر وارڈ کے دلدار نگر علاقے کے سویپر کالونی کے نکٹ ایک پرانے شوچالیہ کو توڑنے کے کرم میں دیوار ڈھہ گئی، جس سے یہاں اینٹا چننے والے چار ویکتی گھائل ہو گئے، ان میں 2 بچے بھی ہیں۔ لیکن پورا بستی رہے بستی مجھے بھانگ بے بھانگا تو تار آگے تو تر بڑی لوک کے بول رہے جانکاری دے کارپوریشن ات بڑ ایک نیتا جو بھیگے دے بڑی جائے پڑا تو مکھ منتری رہے رے بابا تر کے جانکاری دے তাদের মা বোন কি বেগারি ছেলে আছে নাকি? চাইছি যেভাবে এখানে যেন এখন তৈরি না হয়, বাচ্চা যেন ভালো থাকা চাই। কে কনসিলার আছে এখানে আগে আসো। সবাই ঘায়লকে আসানসোল জেলা হাসপাতাল মে দাখিল করা দিয়া গিয়া হে, যাহা এমআইসি পূর্ণ শশী রায় পার্শ্ব লক্ষণ ঠাকুর ঘায়ল সে মিললে পৌঁছে। ৪২ নম্বর ওয়ার্ডে আমাদের যে লেট্রিন বাথরুম আছে সেই বাথরুমে কিছু স্থানীয় মানুষ ওই ইটাগুলো ছাড়িয়ে নিয়ে যাচ্ছে। সেটা ওই বর্ষাকালের সময় হঠাৎ করে চাপা পড়ে 3 জন, তার মধ্যে 2টি বাচ্চা, 1টি বয়স্ক ব্যক্তি আছে, ঠিক আছে, 4 জন। তো এই 4 জনকে জেলা হাসপাতালে ভর্তি করেছে। দরাসল নগর নিগম দ্বারা এস এলাকে মে এক নয়া শৌচালয় বানায় যায়গা। इससे पहले पुराने शौचालय को तोड़ने का काम चल रहा था कि अचानक दीवार ईंटा चुनने वालों पर गिर गई। एवआईसी पूर्ण शशि राय ने मामले में जांच के आदेश दे दिए हैं। खास बात आसनसोल। और अब बात करेंगे पश्चिम बंगाल के लोक गायक नचिकेता की। नचिकेता ने आसनसोल के रविंद्र भवन में बांधा समा। मौका था आसनसोल आनंदम के वार्षिकोत्सव का। इस वार्षिकोत्सव के मौके पर नचिकेता ने पहुंचकर बहुत सारे गीत पेश किए। बुधवार को आसनसोल में स्थित विकलांगों के स्कूल आनंदम का 25वां स्थापना दिवस मनाया गया। इस मौके पर रविंद्र भवन में रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। प्रख्यात गायक नचिकेता ने अपने गीतों से सबका दिल जीत लिया। उपस्थित सभी ने नचिकेता की गायकी का भरपूर आनंद उठाया। তুমি আসবে বলে শিশিরে শিশিরে ভরে গেছে।
और आइए फिलहाल लेने एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, छोटे से ब्रेक के बाद और खबरों के साथ होंगे। जल्दी हाजिर, जाइएगा मत, नजर रखिएगा खास बात पर। फ्लाईओवर हो या ब्रिज, मकान हो या डैम, मजबूत ढलाई का पहला नाम बर्नपुर सीमेंट। आपके लिए डबल बेनिफिट सीमेंट, ढलाई बेमिसाल, चले सालों साल बर्नपुर सीमेंट एंड आईएसओ 9001 का। कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें। जी हाँ, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी का वो खास इंसान भी आपके बारे में भी यही महसूस करे, तो आज ही चले आइए रितु राज ब्यूटी पार्लर। वी आर नॉट जस्ट एनी अदर ब्यूटी पार्लर, वी आर द एक्सपर्ट इन मेकअप, हेयर एंड स्किन। एखाने आपनी पाबेन नानान धरनेर मेकअप, जेमन ब्राइडल, प्री ब्राइडल, पार्टी मेकअप, रेन डांस मेकअप, फुल एंड ग्लॉसी मेकअप। Expert hairstylist do all the kinds of hair treatment like hair styling, hair rebonding, hair spa and color and haircuts and treatment. हम आपकी त्वचा का भी खास ख्याल रखते हैं। मशीन या मशीन के बिना फेशियल, बॉडी पॉलिशिंग एंड नेल आर्ट, वैक्सिंग, मैनिक्योर, पेडिक्योर जैसे तरीकों से आपके खूबसूरती में चार चांद लगाए जाते हैं। So if you want to get that ravishing and mesmerizing look, Ritu Raj Beauty Parlor is the place to come. Ritu Raj Beauty Parlor, Ek Nombor Mohishila Colony, Chakraborty Mor, Ashanshol 3. Contact 9002871256 Othoba 7602942356. Ritu Raj Beauty Parlor, where you get a heavenly look. अनारकली फैशन ज्वेलरी, यहाँ आपको शानदार लेडीज आइटम्स मनमाफिक कीमतों पर उपलब्ध होंगी। अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपको मिलेंगे अमेरिकन डायमंड प्रोडक्ट्स, चूड़ी, बाला, नेल पॉलिश, लिपस्टिक, फाउंडेशन, फेस पाउडर, यानी वो सारा साजो सामान जो आपकी खूबसूरती को और भी निखारे। इसके अलावा भी हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे एक से बढ़कर एक पर्स जो किसी भी महिला की पर्सनैलिटी को सूट करे। अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपको मिलेगा हर ओकेजन में पहने जाने वाले लेटेस्ट डिजाइन के इमिटेशन गहने, जैसे इयररिंग्स, टॉप्स और अन्य कई प्रकार की जंक ज्वेलरी। साथ ही आप पा सकती हैं विभिन्न तरीके फैंसी रबर बैंड, हेयर बैंड आदि। अनारकली फैशन ज्वेलरी में बच्चों का भी खास ख्याल रखा जाता है। यहाँ आपको ऐसे आकर्षक किड्स आइटम्स की रेंज मिलेगी जिनसे आप नजरें नहीं हटा सकती। तो फिर देर किस बात की, अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपका स्वागत है। अनारकली फैशन ज्वेलरी, गैलेक्सी मॉल, सेकंड फ्लोर। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का स्वागत। आसनसोल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के तहत पड़ने वाले कमोबेश सभी वार्डों में बुनियादी समस्याएं आज भी बनी हुई हैं। पानी और दूसरी समस्याएं यहां पे विकराल होती जा रही हैं। कुछ वार्डों में काफी बड़ी समस्या बन गई हैं ये तमाम चीजें। इन्हीं को लेकर आसनसोल नगर निगम के डिप्टी मेयर को एक ज्ञापन भी सौंपा गया। आसनसोल नगर निगम के 42 नंबर वार्ड के बाशिंदों ने रूप बांध इलाके में पानी, लाइट, निकासी व्यवस्था जैसे मूलभूत नागरिक सुविधाओं की मांग करते हुए विक्षोभ प्रदर्शन किया। इसके उपरांत इन्होंने उपमेयर तबस्सुम आरा को एक ज्ञापन भी सौंपा। प्रदर्शनकारियों का कहना था कि यहाँ नागरिक सुविधाओं के अभाव के चलते इन्हें नारकीय जीवन जीना पड़ रहा है। उतना इतना पानी होता है, तालाब रुको बांध बहता है, पूरा ओवरफ्लो होता है। ओवरफ्लो होने के कारण पूरा रास्ता में पानी आता है, जाने आने में इतना दिक्कत होता है। स्टूडेंट बच्चे लोग को तो मोजा जूता सब खोल के हाथ में लेके जाता, बस बच्चा लोग स्कूल जाता है तो परेशानी। इतना पानी ओवरफ्लो होता है ना, नाली है, नाली जाम हो गया तो सफा करने वाला नहीं है ना स्वीपर है, अब तक एक दिन भी स्वीपर नहीं आता। और अब तेजल मोहर्रम कमेटी की बात करेंगे। आसनसोल के बैरेट क्लब में कार्यक्रम का आयोजन हुआ। इस कार्यक्रम के दौरान खास तौर से उपस्थित थे राज्य के श्रम व कानून मंत्री मलय घटक, उन्हें सम्मानित भी किया गया इस ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। और अखाड़ा कमिटीज के तहत कुछ अखाड़ा कमिटीज हैं, मोहर्रम अखाड़ा कमिटीज उन्हें भी सम्मानित किया गया।
बुधवार शाम को आसनसोल के बैरेट क्लब में मंत्री मलय घटक को सम्मानित किया गया। सेंट्रल मुहर्रम कमेटी द्वारा आयोजित इस समारोह के दौरान ही साल 2015 के मुहर्रम अखाड़ों को पुरस्कृत किया गया। अपर चिलेडांगा को पहला तथा अपर कुमारपुर को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ। इस मौके पर एमएमआई से अभिजीत घटक, मीर हाशिम, लखन ठाकुर आदि भी मौजूद थे। खास बात आसनसोल। और अब बात करेंगे जामुलिया इलाके की। जामुलिया में प्रदेश कांग्रेस कमेटी की ओर से एक विक्षोभ प्रदर्शन किया गया। ये जानते हैं कि विक्षोभ प्रदर्शन की वजह क्या थी। जामुलिया ब्लॉक दफ्तर में गुरुवार को प्रदेश कांग्रेस के जामुलिया ब्लॉक 2 की तरफ से विक्षोभ प्रदर्शन किया गया। 100 দিনের কাজের প্রকল্পে প্রদেয় মজুরি নীতি স্বচ্ছতা আনতে হবে, আনতে হবে, আনতে হবে। অন্নপ্রাশন দুর্নীতি চলছে না, চলবে না, চলছে না, চলবে না। বন্দে মাতরম, বন্দে মাতরম। জাতীয় কংগ্রেস জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সোনিয়া গান্ধী জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। सोमनाथ चटर्जी, भक्तिबाई चक्रवर्ती, संतोष अधिकारी जैसे कांग्रेस नेताओं की मौजूदगी में इन्होंने जज, वीडियो, अभिजीत बनर्जी को अपनी 6 सूत्री मांगों का ज्ञापन भी सौंपा, जिसमें राशन कार्ड में धांधली रोकने, सबके लिए आधार कार्ड बनाने जैसी मांगे थी। जॉइंट वीडियो ने इन पर गौर करने का आश्वासन दिया। हमारे ग्राम पंचायत समस्त प्रधानमंत्री 100 দিনের কাজ এবং ইন্দিরা আবাসন যেটা ছিল প্রধানমন্ত্রী যোজনা, এখন নামটা চেঞ্জ হয়েছে। তাছাড়া 100 BPL তালিকাভুক্ত যে সমস্ত লোক তারা রেশন থেকে বঞ্চিত হচ্ছে সেটা তারা রেক্টিফাই করে তারা আবার পুনরায় APL BPL যেমন ছিল সেরকম করা হয়। গরিব লোক তারা রেশন পাচ্ছে না, আর যারা পয়সাওয়ালা লোক তারা প্রচণ্ড রেশন নিয়ে বস্তা বস্তা রেশন নিয়ে বাড়ি ফিরছে। এটা দৃষ্টিকটু, এটা সরকারের পক্ষেও ঠিক হচ্ছে না, আর গরিব মানুষ বঞ্চিত হচ্ছে। 6 দফা ইয়ে আছে আমাদের বিডিও সাহেব, কি বললেন উনি? বিডিও সাহেব চলে গেছেন, তো জয়েন্ট বিডিওকে উনি বলে গেছিলেন, তো উনি কথা দিলেন। और अब बात करेंगे जाने माने मूर्तिकार शंख चौधरी की। शंख चौधरी ने इस क्षेत्र में काफी अच्छा काम किया है, उनका एक मुकम्मल मुकाम भी था, उन्हें याद किया गया आसनसोल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के एक्सिक्यूटिव मीटिंग हॉल में, और इस दौरान लोगों ने उनसे संबंधित विचार भी जाहिर किए। प्रख्यात मूर्तिकार शंख चौधरी के जन्म शतवार्षिकी के अवसर पर नगर निगम के एग्जीक्यूटिव मीटिंग हॉल में श्रद्धांजलि सभा तथा सेमिनार का आयोजन हुआ। राज्य चारूकला परिषद तथा मंडल तथ्य संस्कृति विभाग द्वारा संयुक्त रूप से इसका आयोजन हुआ था। धन्यवाद दीची जहां के इतने उपस्थित हवा सुजोग कथा अनेक बलार आखने कत कथा बला उचित न सम्भव नसनसोले অনেক প্রতিভা চারিদিকে ছড়িয়ে রয়েছে, সঙ্গীতে, নৃত্যে, নাট্যকলায়, ভাস্কর্যে, চিত্রকলায়। তাদের যেটা আমরা একটু যারা পরিণত বয়সে এসে উপস্থিত হয়েছি, দীর্ঘদিন ধরে যে অসুবিধাটা দেখছিলাম সেটা হচ্ছিল। इस मौके पर कलाकार तथा समालोचक प्रशांत दाम, सत्यन गांगुली, गौतम गांगुली, तथ्य संस्कृति विभाग की संपत्ति दत्ता आदि उपस्थित थे। खास बात आसनसोल। आइए फिलहाल लेंगे छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, छोटे से ब्रेक के बाद होंगे फौरन हाजिर, देखते रहिए खास बात। मैं परेशान। क्या आप ग्रहों से परेशान हैं? क्या आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है? क्या आपके हर काम में बाधा आ रही है? आपके समस्या के समाधान के लिए आइए विश्व बाबू की दुकान, जीटी रोड, आसनसोल। सिर्फ और सिर्फ ओरिजिनल और अच्छे रत्न ही काम करने की शक्ति रखते हैं। लेबोरेटरी में टेस्टेड ओरिजिनल गारंटी युक्त रत्नों के लिए आइए विश्व बाबू की दुकान, जीटी रोड, आसनसोल। हर रत्न हमारे लेबोरेटरी में टेस्ट होने के बाद ही आप तक पहुंचता है, जिससे आपको पूरा पूरा लाभ मिल सके। आप हमारे यहां कोई भी रत्न टेस्ट भी करवा सकते हैं।
हमारे यहाँ आपको मिलता है ब्राजील पन्ना, सिलोनी गोमेद, पिक पुखराज, नीला, टोपाज, कैटसाई और हर रत्न और उपरत्न। तो याद रखें, पिछले 40 वर्षों से विश्वास का नाम, विश्व बॉम्ब की दुकान, कृष्णा जेम्स, सिटी बस स्टैंड के सामने, जीटी रोड, आसनसोल। डॉक्टर कमाल का घर जो भी देखता देखता रह जाता। दीवारों की खूबसूरती देखकर हर कोई कहता, कमाल का है डॉक्टर कमाल का घर। इसका राज जानना चाहेंगे आप? इसका राज है लॉफ्टी पेंट्स। यह किसी साधारण पेंट से कहीं ज्यादा बेहतर है। विशाल रेंज, बेजोड़ क्वालिटी। सपनों को दीजिए नया रंग लॉफ्टी पेंट्स के संग। मेक्स योर होम अ पैराडाइज, लॉफ्टी पेंट्स। कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें, कितना हसीन चेहरा, कितनी प्यारी आंखें। जी हाँ, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी का वो खास इंसान भी आपके बारे में भी यही महसूस करे, तो आज ही चले आइए रितु राज ब्यूटी पार्लर। वी आर नॉट जस्ट एनी अदर ब्यूटी पार्लर, वी आर द एक्सपर्ट इन मेकअप, हेयर एंड स्किन। एखाने आपनी पाबेन नानान धरनेर मेकअप, जेमन ब्राइडल, प्री ब्राइडल, पार्टी मेकअप, रेन डांस मेकअप, फुल एंड ग्लॉसी मेकअप। एक्सपर्ट हेयर स्टाइलिश do all the kinds of hair treatment like hair styling, hair rebonding, hair spa and color and haircuts and treatments. Hum aapki twacha ka bhi khas khayal rakhte hain. Machine ya machine ke bina facial, body polishing and nail art, waxing, manicure, pedicure jaise tarikon se aapke khoobsurati mein char chand lagaye jate hain. So if you want to get that ravishing and mesmerizing look, Ritu Raj Beauty Parlor is the place to come. Ritu Raj Beauty Parlor, Ek Nombor Mohishila Colony, Chakraborty Mor, Ashansol 3. Contact 900-2871-256 Othoba 760-2942-356. Ritu Raj Beauty Parlor, where you get a heavenly look. अनारकली फैशन ज्वेलरी, यहाँ आपको शानदार लेडीज आइटम्स मद माफिक कीमतों पर उपलब्ध होंगी। अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपको मिलेंगे अमेरिकन डायमंड प्रोडक्ट्स, चूड़ी, बाला, नेल पॉलिश, लिपस्टिक, फाउंडेशन, फेस पाउडर, यानी वो सारा साजो सामान जो आपकी खूबसूरती को और भी निखारे। इसके अलावा भी हमारे यहाँ आपको मिल जाएंगे एक से बढ़कर एक पर्स जो किसी भी महिला की पर्सनैलिटी को सूट करे। अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपको मिलेगा हर ओकेशन में पहने जाने वाले लेटेस्ट डिजाइन के इमिटेशन गहने, जैसे इयररिंग्स, टॉप्स और अन्य कई प्रकार की जंक ज्वेलरी। साथ ही आप पा सकती हैं विभिन्न तरीके फैंसी रबर बैंड, हेयर बैंड आदि। अनारकली फैशन ज्वेलरी में बच्चों का भी खास ख्याल रखा जाता है। यहाँ आपको ऐसे आकर्षक किड्स आइटम्स की रेंज मिलेगी जिनसे आप नजरें नहीं हटा सकती। तो फिर देर किस बात की, अनारकली फैशन ज्वेलरी में आपका स्वागत है। अनारकली फैशन ज्वेलरी, गैलेक्सी मॉल, सेकंड फ्लोर। ब्रेक के बाद एक बार फिर से बुढ़ेंगे खबरों के विस्तार की तरफ। आपको बता दें कि राखी आ रहा है, राखी का पवित्र त्यौहार बहुत ही नजदीक है, लिहाजा राखियों की बिक्री बहुत शबाब पर पहुंच गई है। जगह जगह राखियों की बिक्री की जा रही है। आइए देखते हैं कुछ खास नजारे। कुछ ही दिनों बाद भाई बहन के प्यार का त्यौहार राखी मनाया जाएगा। इसे देखते हुए अभी से इस्पात नगर बर्टपुर में दुकानें तरह तरह की राखियों से सज गई है। इनमें तोड़ा राखी, छोटा भीम राखी, पार्सल राखी, इलेक्ट्रॉनिक राखी प्रमुख है। इन राखियों की कीमत 25 रुपए से लेकर 500 रुपए है। नाम क्या हुआ इसका? गुलाब। गुलाब हमेशा नहीं आया नया, और भी बहुत तरह का है। सारा लेके क्या क्या दाम का है? 10 रुपए से लेके आपको 150 रुपए।
हालांकि भाई बहन के प्यार के प्रतीक एक रेशमी धागे की कोई क्या कीमत लगाएगा। खास बात बर्डपुर। और अब बात करेंगे हमारे और आप सबके चहेते कलाकार किशोर कुमार गांगुली की। किशोर कुमार ने विश्व को बहुत सारी यादगार फिल्में दी हैं और उनके गाये गीत आज भी फिजा में गूंजते हैं। ऐसा लगता है कि किशोर कुमार आज भी हमारे बीच है अपनी मकबरी आवाज के जरिए। किशोर कुमार गांगुली की जयंती आज देश भर में मनाई गई। किशोर कुमार गांगुली की जयंती के मौके पर खास बात परिवार की ओर से भी उन्हें बहुत बहुत श्रद्धांजलि। आइए देखते हैं उनके जीवन के कुछ खास हिस्सों को इन रिपोर्ट से। किशोर कुमार तुम्हारे जानाई प्रणाम। किसी किसी इंसान में ऊपर वाला इतने प्रतिभा भर देता है फिर उसे तलाशने की जरूरत ही नहीं पड़ती। किशोर कुमार ऐसे ही एक प्रतिभा का नाम है। वर्तमान मध्य प्रदेश के खंडवा शहर में 4 अगस्त 1929 को जन्म हुआ था आभास कुमार गांगुली का। ये 4 भाई बहन थे, अशोक कुमार, अनूप कुमार इनके बड़े भाई थे, इनकी एक बहन भी थी। किशोर कुमार बचपन से ही मजाकिया स्वभाव के थे, क्योंकि इनके बड़े भाई अशोक कुमार जो कि इनसे 18 साल बड़े थे फिल्म इंडस्ट्री में एक जानी मानी हस्ती थे। इन्होंने भी यहाँ अपनी किस्मत आजमाने की सोची। आ चल के तुझे मैं ले के चलूं एक ऐसे गगन के तले जहाँ हम भी न हो आंसू भी न हो बस प्यार ही प्यार पले। साल 1946 में आई फिल्म शिखर में इन्हें पहली बार एक्टिंग करने का मौका मिला। फिर 1948 में रिलीज हुई फिल्म जिद्दी में इन्होंने पहली बार प्लेबैक किया। मगर किशोर इन इक्का दुक्का कामों से खुश नहीं थे। इसी दौरान इनकी पहली शादी रूमा गोल ठाकुरता से हुई। इस बीच इन्होंने आंदोलन, नौकर, मुसाफिर जैसी फिल्मों में मुख्य भूमिकाएं भी निभाई। मगर किशोर कुमार का मन तो प्लेबैक सिंगिंग की तरफ था। एस डी बर्मन के मार्गदर्शन में किशोर कुमार ने अपनी पहचान बनानी शुरू की। जरूरत है, जरूरत है, जरूरत है, जरूरत है एक श्रीमती की, कलावती की सेवा करे जो पति की। जरूरत है, जरूरत है, जरूरत है एक श्रीमती की, कलावती की सेवा करे जो पति की। किशोर कुमार ने एक से बढ़कर एक नव में हमें सौगात दिए। इन्होंने हर तरह के गाने गाए, चाहे वो हाफ टिकट का मस्ती भरा गाना हो। आके सीधी लगी दिल पे जैसे कटरिया ओ कंवरिया, आके सीधी लगी दिल पे जैसे कटरिया ओ कंवरिया, ओए ओए तेरी तिरछी नजरिया ले गई मेरा दिल तेरी जुल्मी नजरिया ओ गुजरिया, ओए ले गई मेरा दिल तेरी जुल्मी नजरिया ओ गुजरिया, ओए होए होए ओ जाने सारी नगरिया। या फिर सफर का कोई संजीदा गाना। किशोर ने हर जज्बात के साथ इंसाफ किया। जिंदगी का सफर है ये कैसा सफर कोई समझा नहीं कोई जाना नहीं। निजी जिंदगी में भी किशोर कुमार अपने गायकी की तरह अपनी मर्जी के मालिक रहे। इन्होंने कुल 4 शादियां की जिन्हें लेकर इन्हें पारिवारिक विरोध भी झेलना पड़ा, पर ये अपनी राय पर अड़े रहे। किशोर कुमार ने संगीत की तालीम हासिल नहीं की थी, मगर उस जमाने के मशहूर गायक मोहम्मद रफी, मुकेश, मन्ना डे के साथ इनका नाम लिया जाता था। जाने मन कहलाएगा।
आखिरकार महज 58 साल की उम्र में इनका निधन हो गया और इसी के साथ थम गई दिल की गहराइयों तक उतरने वाली एक आवाज भी। ब्यूरो रिपोर्ट खास बात। পৃথিবী জুড়ে তোমার গানে সুরে ছড়ালে যে ভারত মায়ের নাম তোমাকে জানাই প্রণাম। আমি আপনাকে দেখা রয়েছে কিশোর কুমার গাঙ্গুলী জি কে বারে মে। কিশোর কুমার নে এক ইতিহাস তৈ কিয়া হ্যায় আর বহ হর ফন মৌলা কলাকার ভি থে। सिर्फ गायक ही नहीं थे बल्कि अच्छे एक्टर भी थे, अच्छे म्यूजिक कंपोजर भी थे और बहुत सारी खूबियां उन्हें थी। किशोर कुमार को एक बार फिर से खास बात की तरफ से बहुत बहुत श्रद्धांजलि। आइए एक बार फिर से दिखा देते हैं आपको आज की सुर्खियां। आसनसोल के वार्ड में शौचालय की दीवार गिरने से 4 व्यक्ति घायल, अस्पताल में दाखिल। शहर में ऑटो चालकों का पता रोल, आवाजाही में परेशानी और जब मनाया जाएगा भाई बहन के प्यार का त्यौहार राखी, बर्फों में दुकानें सजी। अभी हम दिखा रहे थे आपको आज की सुर्खियां। एक बार फिर से सुर्खियों के बाद हम लेंगे आपसे इजाजत। कल इसी वक्त इसी चैनल पर होगी फिर मुलाकात। नमस्कार।